इनके एरिया सरना समिति के तत्वावधान में डकरा में रविवार को सरहुल पूजा महोत्सव का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि डकरा परियोजना के मैनेजर लोकनाथ राणा और विशिष्ट अतिथि प्रखंड प्रमुख सोनी तिगा और केंद्रीय सरना समिति के महासचिव कृष्णा टोप्पो सहित कई अन्य लोग उपस्थित थे। सबसे पहले डकरा सरना स्थल में पाहन शिवचरण गंजू ने पूरे विधि विधान के साथ पारंपरिक तरीके से पूजा की। उसके बाद सभी खोड़ा टीम के द्वारा भव्य शोभा यात्रा निकाली गई। यह शोभा यात्रा डकरा से केडीएस सरना क्लब तक गई। शोभा यात्रा में सभी महिला पुरुष अपने पारंपरिक वेशभूषा और ढोल नगाड़े मांदर की थाप पर नृत्य करते हुए सरना क्लब पहुंचे। सरना क्लब में सभी अतिथियों का बुक्के देकर स्वागत किया गया। सरहुल पूजा महोत्सव में बारी बारी से अपने नृत्य का प्रदर्शन किया गया। इस दौरान बेहतर प्रदर्शन करने वाले सभी खोड़ा टीमों को उपहार देकर पुरस्कृत किया गया। इस मौके पर लालचंद विश्वकर्मा, अशोक लकड़ा, रंथु उराव, इंदिरा देवी, रतिया गंजू, देपाल मुंडा, अर्जुन उराव, मुखिया शांति देवी, दीप माला कुमारी, सुनीता देवी, ललिता देवी, कन्हाई पासी, राजेंद्र उराव, जगन्नाथ महतो, प्रकाश महतो, महेंद्र उराव, अमर भोक्ता, दीपक टाना भगत, बहुरा मुंडा, अमित लकड़ा, धनराज भोक्ता, अशोक उराव, सुकरा भगत, रामजीत समेत सैकड़ों की संख्या में लोग उपस्थित थे। हमारे मुखिया सेना सब हमारे भी धन्यवाद। अब हमारे बीच
धन्यवाद। फूल पौधे सभी इसके गवाह हैं और वे भी अपना पूरा एंजॉय करते हैं। यह पर्व हम लोगों को बहुत सारा संदेश देता है कि आप आपस में भाई भाई मिलजुल करके रहें, स्नेह प्यार से रहें और एक दूसरे से किसी प्रकार का कोई प्रतिद्वंदिता द्वेष ना अपनाएं। अभी आज देख रहे हैं कि इस मंच पर इस क्षेत्र के विभिन्न विभिन्न टोली के रूप में आए हुए खिलाड़ी से लेकर के मान के दमदमिया और विभिन्न क्षेत्रों से आए हुए अपने बड़े लोग यहाँ बहुत ही उमंग और जोश खरोश के साथ जिस तरह से इस प्रकृति पर्व को मनाया जा रहा है, इससे यह प्रतीत होता है कि हम लोगों ने प्रकृति के प्रति कितना उद्गार व्यक्त करते हैं, कितना समर्पित हैं और कितना स्नेह पाने के लिए उनसे व्याकुल। मेरे साथियों, मैं भगवान से यही शुभकामना करता हूँ कि हमारे जितने भी आदिवासी भाई हैं, जो झारखंड में आदिवासी के साथ साथ अन्य में भाई हैं, सभी हमेशा खुशहाल रहें, सभी सुखी रहें, सभी खुश रहें, सानंद रहें, स्वस्थ